हेलो मिस्टर ललन, प्लीज पिक अप द कॉल। ललन जी, कोई आपको तहे दिल से याद किया है। आप किस काम में व्यस्त हैं ललन जी? जल्दी से फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। मिस्टर ललन, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जहाँ भी कृपया कॉल उठा लीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। हेलो ललन भाई, जल्दी से फ़ोन उठाइए। हेलो जी, प्लीज पिक अप द कॉल।